ये अभी हम ओ दोनों भाई भैया मचान तो पे बैठे डबल हुए हैं। डबल आवत हो छो। हम्म, अब हमनी के तो दू दू गो लौकता, एगो पीछे एगो आगे। हम्म। ये अभी हम दोनों भाई मचान पे बैठे हुए हैं और एंजॉय कर रहे हैं इस मौसम को। बारिश काफ़ी धीमी धीमी हो रही है और हवाएं काफ़ी अच्छी तेज़ी से चल रही हैं, तो काफ़ी अच्छा इन्वायरमेंट है, काफ़ी कूल इन्वायरमेंट है। इधर भी है, सब अपना ही खेत है ये।